ਹੈਲੋ ਹਾਈ ਦੋਸਤੋ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਘਰੇਲੂ ਨੁਸਖਾ ਦਵਾਈ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਖਾਂਸੀ ਦੀ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਛਾਤੀ ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜਲਦੀ ਰੁਕ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹ ਆਪਾਂ ਘਰੇਲੂ ਨੁਸਖਾ ਸੁਹਾਗਾ ਸੁਹਾਗਾ ਲੈਣਾ ਇੱਕ ਪੀਸ। और इनू आप तैयार किवें करना दवाई नू वो मैं दसनी। गैस ऑन कर लिया और तवा उपर रख दिता ते इनू स्लो ते थोड़ा गर्म कर लेना तवे नू। और मैं तेज़ किया है फिर जल्दी हो जाए, वीडियो लंबी हो जाती फिर। तो इनू आप तवा जद गर्म हो गया, इनू तवे दे उत्ते आप फुल कर लेना। बस ये दो समान आ, शहद और सुहागा, ये दो समान तो दवाई तैयार होगी। तवा चेक कर लेना, जब तवा गर्म हो जाए फिर ही इनू आप सुहागे नू फुल करना। पीस के भी पा सकते हैं, पीस के बाद जल्दी हो जाएगा, मैं पीस ही लेनी है। थोड़ा जहा कुट लाँगे आप। थोड़ा ब्रेक कर लिया तो वैसे पानी बन जाना है, ज़्यादा आप ये पाना है। चमचे नाल हिलांदे रहना है। आ देखो नेड़े तो दिखा रहे हैं ये दवाई किवें बनानी। बहुत ही आसान तरीका, कोई टाइम नहीं लगता, 5 मिनट से दवाई तैयार हो जानी। देखो थोड़ा थोड़ा हो गया फुल। ज़्यादा फुल हो जाना है तो ये वाइटनेस आ जाएगी, पूरा वाइट हो जाना। देखो पॉपकॉर्न की तरह फुल रहा सारा। देखिए पूरा फुल चुका, बस थोड़ा रह गया, बरीक सी और जल्दी हो गया। आ थोड़ा वड्डे पीस है जोड़े, थोड़ा इन्होंने टाइम लग रहा। बस तैयार हो चुका है।
ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਇਹਨੂੰ 1 ਮਿੰਟ ਲਈ ਹੋਰ ਆਪਾਂ देखिए थोड़ा पीस लिया सी फुल के काफ़ी हो गया। इस तरह इन्हों आप पीस लेंगे। इनका पाउडर बना लेना बिल्कुल ब्रीक पीस में। देखो पाउडर बन चुका है। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਲੋਹੇ ਦੀ ਛਾਨਣੀ ਨਾਲ ਛਾਣ ਲਾਂਗੇ। ਆ ਜੋ ਮੋਟੇ ਪੀਸ ਹੈ ਨਾ ਇਹਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਆਪਾਂ ਤਵੇ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਇਹਦਾ ਪਾਊਡਰ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। देखो पाउडर बन के तैयार हो गया। छाननी ना छान लिया मैं। और इनू अगे तैयार किवें करना देखो। एक चम्मच शहद, शुद्ध शहद बिल्कुल शुद्ध होना चाहिए, कोई मिलावट वाला ना हो। आधा चम्मच सुहागे का पाउडर इनू आप मिक्स कर लेना। आधे चम्मच तो भी घट पा सकते हो तुसीं, शहद वध भी हो जाए कोई गल नहीं। एक चम्मच शहद, आधा चम्मच सुहागे का पाउडर। देखो दवाई बन के तैयार हो गई। एक तो 4 साल के बच्चे नूं ये चटाना है आपां आधा चम्मच, एकदम नहीं देना। इस तरह आधा चम्मच ले लेना है, इदा उंगली नाल बच्चे नूं चटाते रहना थोड़ा थोड़ा, दिन च 3 बार। आधा आधा चम्मच दिन च 3 बार चटाना है सिर्फ। छोटे बच्चे नूं बिल्कुल चौथा हिस्सा चम्मच का, और जिहड़ा उस तो वड्डे बच्चे है उन्हां नूं आधा चम्मच हौली हौली चटाते रहो। 3 तो 4 बार ले सकते दिन च। बहुत ही वधिया दवाई है। इदां तुसीं पूरा तैयार करके किसी डब्बी च पा के रख सकते हो, जावें तुसीं अलग अलग शहद और पाउडर अलग अलग डब्बी दे विच बंद करके रख लो। जिन्नी लोड़ है उन्ना मिक्स करो, मिक्स करके बच्चे नूं देंदे रहो। और कभी भी बच्चे नूं खांसी नहीं होगी, छाती नहीं रुकूगी बच्चे की। बहुत ही वधिया दवाई है, इहदा इस्तेमाल जरूर करना दोस्तों।
ਔਰ ਅੱਗੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣਾ ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵੀ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਆ, ਆਪਣੇ ਆਸ ਪੜੋਸ ਸਭ ਨੂੰ ਇਹਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣਾ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਦਵਾਈ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਔਰ ਦੋਸਤੋ, ਜਦ ਇਹਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰੋਗੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਜਾਣ ਜਾਓਗੇ। ਔਰ ਤਿਆਰ ਕਿੱਦਾਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਸ਼ਹਿਦ 1 ਚਮਚ, ਅੱਧਾ ਚਮਚ ਸੁਹਾਗੇ ਦਾ ਪਾਊਡਰ, ਉਹਨੂੰ ਮਿਕਸ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਮਿਕਸ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਲਓ। ਪੂਰਾ ਦਿਨ ਬੱਚੇ ਨੂੰ 3 ਤੋਂ 4 ਵਾਰ ਦਿਨ 'ਚ ਚਟਾਓ, ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ। ਇੱਦਾਂ ਇਕੱਠਾ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ, ਚਮਚ ਨਾਲ, ਉਂਗਲੀ ਨਾਲ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਚਟਾਉਂਦੇ ਰਹੋ। ਔਰ ਦੋਸਤੋ, ਵੀਡੀਓ ਵਧੀਆ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ ਔਰ ਅੱਗੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ। ਨਮਸਕਾਰ।